السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين إله الأولين والآخرين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين ورحمة للعالمين وعلى كل الطيبين والطاهرين ورضوان الله تعالى عليهم أجمعين وعلى كل من دعا بدعوته واستنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وقال الله سبحانه وتعالى يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا وبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا اللهم أيدنا بتأييدك اللهم أيدنا بتأييدك اللهم أيدنا بتأييدك يا رب العالمين محترم معزز حضرات علماء کرام بزرگان دین عزیز طلبہ اس وقت ہم لوگ جس عظیم عنوان کو لے کر یہاں جمع ہوئے ہیں سیرت خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم آپ حضرات کو یہ بات واضح طور پر معلوم ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت بالاستعاب نبوت ہیں جتنے انبیاء علیہ السلام تشریف لائے سب کی نبوت کی ویلیڈیٹی بڑی مختصر رہی ہے وفات تک رہی ہے موت تک رہی ہے لیکن حضور علیہ السلام کی نبوت تا قیامت ہے اسی لیے حضور کے دو القاب مشہور ہیں انا نبی الاول انا نبی الاخر نبی الاول حضور علیہ السلام کی نبوت تمام نبیوں کی نبوت سے پہلے ہے اس اعتبار سے نبی الاول ہیں صحابہ نے آپ سے پوچھا متى وجبت علیک النبوہ حضور بتائیے آپ پر نبوت کب واجب ہوئی آپ نبی کب بنے نبوت آپ کو کب ملی آپ کو نبوت سے کب سرفراز کیا گیا آپ نے فرمایا کنت نبی و آدم بین الروح والجسد مجھے نبی اللہ نے اسی وقت بنا دیا جب ابھی آدم علیہ السلام جسم اور روح کے درمیان کے وقفے میں زندگی گزار رہے تھے ابھی آپ کو روح سے منور نہیں کیا گیا اللہ نے حکم سے معمور نہیں کیا روح ابھی پھوکی نہیں گئی اللہ نے حضور علیہ السلام کو نبی بنا دیا اس اعتبار سے آپ کی نبوت کا وجود سب سے اول ہے آپ کے نبوت کا ظہور سب سے آخر ہے اس لیے آپ کو نبی اول بھی کہا جاتا ہے نبی آخر بھی کہا جاتا ہے ذرا توجہ سے اس بات کو سمجھنے کی کوشش کرنا جتنے انبیاء علیہ السلام تشریف لائے وہ سب کے سب حضور کی تصدیق پر تشریف لانے کے بارے میں حضرات علماء تحریر کرتے ہیں کس اعتبار سے آپ خاتم ہیں نبی اول ہونے کے اعتبار سے آپ خاتم ہیں نبی آخر ہونے کے اعتبار سے اس لیے آپ کو خاتم النبیین بھی کہا جاتا ہے اور خاتم النبیین بھی کہا جاتا ہے گویا کہ آپ شاہد ہیں شاہد بمانے مشاہد شاہد بمانے گواہ
इस एतबार से अगर देखा जाए मुशाहिद के माने नबी अव्वल हैं और गवाह के माने नबी आखिर हैं। यकूनु रसूलु अलैकुम शहीदा, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम नबियों की नबूवत की शहादत क़ियामत के दिन आप इरशाद फरमाएंगे। उस वक्त आपकी शहादत नबी आखिर होने के एतबार से नहीं, नबी अव्वल होने के एतबार से होगी। तो इस एतबार से पता चला अल्लाह के रसूल अलैहि सलातु वसलाम ने फरमा दिया, अल्लाह ने मुझे रोज़ अव्वल ही से नबी से नबूवत से नवाज दिया, इसीलिए तमाम नबियों की तस्दीक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाएंगे। अजीब नुक्ता उलमा ने लिखा है, कहा तमाम नबियों का कलिमा जो कहा जाता है ला इलाहा इल्लल्लाह, आदम अलैहि सलाम का कलिमा कुछ और था, नूह अलैहि सलाम का कलिमा कुछ और था और दीगर तमाम नबियों का कलिमा कुछ और था। ये बात वाज़ेह तौर पर मालूम होनी चाहिए, तमाम का कलिमा कुछ और था उम्मती होने के एतबार से, लेकिन तमाम नबियों का कलिमा ये था रसूल होने के एतबार से, वो है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। इसीलिए हुजूर को नबीयुल अंबिया भी कहा जाता है। हुजूर के अलकाब पर ज़रा आप गौर करेंगे, आपको नबीयुल अंबिया क्यों कहा गया? हज़रत आदम का कलिमा भी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह है, नूह का कलिमा भी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह है, हज़रत इब्राहिम का कलिमा भी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह है। क्या मतलब? तमाम ने इस बात को तस्दीक किया है, अगर अल्लाह के नज़दीक सबसे आला दर्जे का रुतबा और मर्तबा किसी का है वो हज़रत जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है। ज़रा तवज्जो से ये भी बात समझना, ये कहे हबीबुल्लाह और ये कहे खलीलुल्लाह। हबीबुल्लाह होने के तबार से माना अलग है, खलीलुल्लाह होने के तबार से माना अलग है। ज़ाहिरी एतबार से अगर आप देखो हबीबुल्लाह का माने भी दोस्त के आते हैं, खलीलुल्लाह का माना भी दोस्त के आते हैं, लेकिन कैसा दोस्त? दोनों के दोस्त दोस्त में फ़र्क है। खलीलुल्लाह वो है जो दोस्त के खातिर सब कुछ लुटा दे, हबीबुल्लाह वो है जिसकी दोस्ती के खातिर सब कुछ लुटा दे। दोनों में ज़मीन व आसमान का फ़र्क है, यानी हबीबुल्लाह और खलीलुल्लाह। खलीलुल्लाह के माने क्या? अल्लाह के दोस्त। हज़रत इब्राहिम अल्लाह के दोस्त हैं, इसलिए हज़रत इब्राहिम ने सब कुछ लुटाया। वह इज़िबतला इब्राहिम रब्बुहु बिकलिमातिन फअतम्महुन्ना, जब जब लुटाने को अल्लाह ने हज़रत इब्राहिम से कहा, हज़रत इब्राहिम सब कुछ लुटाते चले गए, जान भी लुटा दिया, माल भी लुटा दिया, ज़िंदगी भी लुटा दी, वतन भी लुटा दी, औलाद भी लुटा दी, बीवी बच्चों को लुटा दिया, अपने सुकून और राहत सब कुछ लुटा दिया, गोया अपनी ज़िंदगी के तमाम तमन्नाओं को भी लुटा दिया। ये किसे कहते हैं? खलीलुल्लाह वो है जो अल्लाह के लिए सब कुछ लुटा दे, हबीबुल्लाह वो है अल्लाह जिस पर सब कुछ लुटा दे। दोनों में ज़मीन और आसमान का फ़र्क है, इसीलिए कहा गया जिस वक्त अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नंबर आया, अल्लाह ने हज़रत आदम से लेकर ईसा तक जितने सिफात से नवाजा, जितने कमाला से नवाजा, जितने खूबियों से नवाजा, जितने हिकमतों से नवाजा, जितनी कमालात से नवाजा, उन तमाम कमालात एक के अंदर अल्लाह ने जमा फरमा दिया। आंचे खूबा हमादारन तू तन्हादारी, हुस्न यूसुफ दमे ईसा यदे बैजादारी, आंचे खूबा हमादारन तू तन्हादारी। हज़रत शेखुल हदीस ज़करिया साहब रहमतुल्लाहि अलैह ने इसी बात को वजाहत के साथ और मज़ीद समझाते हुए यूँ कहा, आपको ये समझना चाहिए नूरुहु मुस्तफाज मिन नूरिही, अल्लाह का नूर से अल्लाह ने खुसूसी हिस्सा जुदा किया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर की शक्ल में, और फिर उस नूर से 1,24,000 शुआएँ अल्लाह ने किरणें निकाली, और वो किसकी शक्ल में? 1,24,000 नबियों की शक्ल में। फिर अल्लाह ने उन तमाम नूर को एक के अंदर जमा किया, वो किस शक्ल में? खातमुन नबीयीन की शक्ल में, खातिमिन नबीयीन की शक्ल में। तमाम खूबियों को ले आकर अल्लाह ने फिर एक जगह पर जमा कर दिया, गोया कि अल्लाह के रसूल जामिउल कमालात हैं, जामिउल सिफात हैं, जामिउल नबुवा हैं, जामिउल करामात हैं, जामिउल मौजिजात हैं, सब कुछ अल्लाह ने लाकर सरकार के अंदर जमा किया। फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया? अब अजीब इत्तेफाक देखिए, 1,24,000 नबी हैं, 1,24,000 सहाबा हैं, अल्लाह ने जितना यहां से लिया
अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन सबको तकसीम करने के लिए ज़र्फ़ अता फरमाए। आपने जो कुछ लिया है 1,24,000 से 1,24,000 को मुंतकिल कर दीजिए। चुनाचे 1,24,000 सहाबा में 1,24,000 नबियों की खूबियों को अल्लाह के रसूल ने मुंतकिल फरमा दिया। चुनाचे एक रिवायत मशहूर है, मन अरादा अन यंज़ुर इला खलीलिल्लाह, जो चाहता है कोई भी कि इब्राहिम खलीलुल्लाह की तरफ देखें, इब्राहिम खलीलुल्लाह को समझें, इब्राहिम खलीलुल्लाह को अपने तजुर्बात की रोशनी में परखें, तो उसे चाहिए फल यंजुर इला अबी बकर, उसे चाहिए कि वह अबू बकर की तरफ जायजा लिया करें, अबू बकर की ज़िंदगी को देखा करें, अबू बकर की ज़िंदगी को परखा करें, अबू बकर की ज़िंदगी के बारे में सोचा करें, अबू बकर की ज़िंदगी के बारे में तहकीक किया करें। इब्राहिम खलीलुल्लाह की ज़िंदगी में जितनी खूबियाँ तुमने देखी, वह तमाम खूबियाँ आपको इब्राहिम खलीलुल्लाह की ज़िंदगी में मिलेंगी। तो गोया ये पता चला अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम की ये तवील हदीस ये बता रही है, जो कोई देखना चाहता है मूसा को, हज़रत उमर को देख लिया करे, जो कुछ देखना चाहता है ईसा को, दिहिया कल्बी को देख लिया करे। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरह से एक एक बात तकसीम करते हुए बता दिया, जितना मैंने अल्लाह से लिया है इन्नमा अना कासिम वल्लाहु युती, अल्लाह ने मुझे अता किया और अल्लाह ने मुझे अता किया और अल्लाह ने जो कुछ मुझे अता किया मैंने वो सब कुछ अपने शागिर्दों में तकसीम कर दिया। चुनाचे तमाम शागिर्द कौन हैं? तमाम शागिर्द हुजूर की सीरत का नमूना है, तमाम शागिर्द हुजूर के कमालात के नमूना है, तमाम शागिर्द हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़िंदगी की मिसाल हैं, ज़िंदगी की मसील हैं। और अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया अस्हाबिकन नुजूम बिअय्यिहिम इक्तदैतुम इहतदैतुम, अगर मुझे अगर तुम कमर कहते हो, अगर मुझे तुम शम्स कहते हो, सुनो मेरे साथी पूरे सितारे हैं और जिसके नक्शे कदम पर चलोगे मंजिल तक पहुंच जाओगे। और ये बात सब जानते हैं, सितारे की रोशनी चांद की रोशनी से ली जाती है। पता चला सरकार की रोशनी से सहाबा पूरे के पूरे मुक्तदा बन गए, पूरे के पूरे रहबर बन गए, पूरे के पूरे अइम्मा बन गए। चुनाचे आपने फरमाया अल्लाह अल्लाह फी असहाबी ला तत्तखिदुहुम गरदन मिन बादी फमन अहब्बहुम फबिहुब्बी अहब्बहुम वमन अबगज़हुम फबिबुग़्ज़ी अबगज़हुम। आगे आप सुनते चलिए कि अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इतनी बात पर इख्तिताम नहीं फरमाया, कहा सहाबा को इतना लायक बनाया कि वो अपने शागिर्दों को भी लायक बना सके। चुनाचे तमाम मुहद्दिसीन इस बात पर मुत्तफिक हैं, सीरत कहते हैं नौ चीज़ों का नाम, अफ़आल रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अक़वालिहि व तक़रीरातिहि व अफ़आल अस्हाबिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अफ़आलिहिम व तक़रीरातिहिम, और फिर अफ़आली अस्हाबिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व तक़रीरातिहिम व अक़वालिहिम। गोया के ताबईन का कौल भी हुज्जत है और सहाबा का कौल भी हुज्जत है, हुज़ूर अलैहि सलाम का कौल तो हुज्जत है ही, गोया सरकार के कौल के ताबे इत्तेबा करने वाले सहाबी भी हुज्जत, ताबेई भी हुज्जत, फिर उनके फेल भी हुज्जत और उनके तकरीरात भी हुज्जत। गोया मुहद्दिस कबीर अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने नौ चीज़ों को सीरत बताया, नौ चीज़ों को सुन्नत बताया। गोया सीरत की तकमील इन नौ चीज़ों की तहकीक पर होती है, इन नौ चीज़ों की तशरीह पर होती है, इन नौ चीज़ों के बयान पर होती है, और ये नौ चीज़ों की बयानी ये मुख्तसर वक्त में नामुमकिन है। आगे आप सुनते चलिए, सबसे आखिर में अल्लाह जल्ला जलालहु अमन वालहु ने जिसको भेजा है वो कौन है? आखिरी मुदर्रिस। आम तौर पर यह मदरसे का माहौल है, ज़रा मैं ये बात समझाता हुआ चलूं, जब किसी से निसाब की तकमील नहीं होती वो माहिर असातिज़ा से जाकर ज़रा कहते हैं अरे भैया आप कदीम माहिर और आप बाहिर हैं, ज़रा मुझे बताइए मुख्तसर वक्त में ज़्यादा से ज़्यादा निसाब की तकमील में कैसे करूँ। माहिर असातिज़ा आपको इशारा करेंगे, माहिर असातिज़ा आपकी रहबरी करेंगे। अगर आपके बस में ये बात नहीं है, ख़त्मे बुखारी का वक्त करीब आ गया, आप मजबूर होकर बुखारी शरीफ उनके हवाले कर देते हैं जिनके हवाले करने पर निसाब की तकमील होती है। इसी तरह क्या हुआ, अजीब निज़ाम अल्लाह का बना, जब अल्लाह ने दीन के पैगाम को पहुंचाने के लिए नबियों को भेजा, तमाम नबियों से कह दिया दीन की तकमील करो, ईमानियत की, इबादत की, मुआशरे की, मामलात की, अखलाकियात की, जब तकमील करने के लिए भेज दिया तमाम अंबिया आ गए सिवाय रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। अब आखिरी नबी तशरीफ ला रहे हैं, अल्लाह ने कह दिया ए नबी ये जिम्मेदारी आपकी है,
मुद्दत मुख्तसर है, निसाब ज्यादा है। तमाम नबियों को हमने 900 साल दिया लेकिन उन्होंने निसाब की तकमील नहीं फरमाई। 800 साल निसाब की तकमील नहीं हुई, 700 साल निसाब की तकमील नहीं हुई, 400 साल निसाब की तकमील नहीं हुई। आपको हम मक्की जिंदगी के 13 साल हालात पर से गुजरेंगे और मदनी जिंदगी के 10 साल निसाब की तकमील के लिए हम आपको अता करेंगे। चुनाचे जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तसर मुद्दत में अपना निसाब कैसे कैसे मुकम्मल किया, तवज्जो से समझना। पढ़ाई के एतबार से भी अल्लाह ने मुकम्मल फरमा दिया, और सिर्फ पढ़ाना ही मुकम्मल नहीं बल्कि ऐसा समझाया कि समझाने के एतबार से भी, समझने के एतबार से सहाबा मुकम्मल हो गए। सिर्फ इतना ही नहीं, अमल के एतबार से सहाबा मुकम्मल हो गए। सिर्फ इतना ही नहीं, कमाल के एतबार से सहाबा मुकम्मल हो गए। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि ताकियामत सहाबा को अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम ने नमूना बना दिया। इसलिए जॉन विलियम कहता है, मैं अकेला वो इंसान को देखा जिसने अपने मिशन को किसी भी तरह अधूरा नहीं छोड़ा। पूरी दुनिया की तारीख में सिर्फ अकेले जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं जिन्होंने अपने मिशन को मुकम्मल करके दुनिया से तशरीफ ले गए। वरना बड़ी सी बड़ी उम्र पाने वाले अपने निसाब को मुकम्मल नहीं कर सके, लेकिन सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने निसाब को मुकम्मल फरमाया। चुनाचे शहादत सुनते चलिए, अल्यौम अकमलतु लकुम दीनकुम अतममतु अलैकुम निअमती व रदीतु लकुम अलइस्लाम दीना। अल्लाह ने कह दिया आज के दिन हमने निसाब को मुकम्मल कर दिया। पहली शहादत, हुजूर ने फरमाया अला हल बल्लगतु, अरे भाई मैंने तुम्हें समझाया कि नहीं समझाया, तुम्हें पढ़ाया कि नहीं पढ़ाया, तुमने तुम्हें इस पर अमल कराया कि नहीं कराया, तुम इस पर अमल करने के आदी बने कि नहीं बने। तो सहाबा ने क्या कहा, बल्लगतर रिसाला अद्दैतल अमाना व जाहदत फी सबीलिल्लाह हक जिहादी, आपने पूरा हक अदा कर दिया। अब इम्तिहान निसाब हम पढ़ाते हैं, इम्तिहान हम लेते हैं, अल्लाह का वसूल ये नहीं है। निसाब हुजूर ने पढ़ाया, सिखाया हुजूर ने, समझाया हुजूर ने, अमल कराया हुजूर ने, इम्तिहान खुद अल्लाह ले रहा है। उलाइकल्लज़ीना इम्तहनल्लाह कुलूबहुम लित्तक्वा, इम्तिहान अल्लाह ने लिया और लेने के बाद क्या कहा, आमिनू कमा आमनन्नास, ए लोगो इनका ईमान मिसाली ईमान बन गया, अगर तुम लोग ईमान पर चलना चाहते हो सहाबा के ईमान पर चलो, इनकी नमाज मिसाली नमाज बन गई। अगर कोई मिसाली नमाज पढ़ना चाहता है इनकी तरह, फरमाया तुम इनकी जिंदगी मिसाली जिंदगी बन गई। अगर कोई जिंदगी गुजारना चाहता है कामयाब जिंदगी इनकी तरह बनो तो क्या मिलेगा, रदी अल्लाह अन्हुम व रदू अन, जो लकब इनको मिला व एहसान, जो भी इनके नक्शे कदम पर चलेगा उसे भी रजी अल्लाह अन्हु से लकब से नवाजा जाएगा। ये हो गई तकमील सनद। अब मैं कहता हूं अगर कोई इसके बाद कोई नबी आ रहा है, नौजिबिल्लाह मिन जालिक, आपने फरमाया ला नबी ये बादी, क्यों, इसलिए कि तमाम नबियों में बाकमाल को इमाम बनाया जाता है। मेराज के मौके पर हुजूर के इमाम बनाकर तमाम नबियों को मुक्तदी बनाकर अल्लाह ने समझा दिया कि तमाम अंबिया आपके मुक्तदी हैं और आप अकेले मुक्तदा हैं। कब तक, ता कियामत, इसलिए कि इन सब की नबूवत आज के बाद वो तकलीद वाली नबूवत नहीं है, तस्दीक वाली नबूवत है। तकलीद वाली नबूवत सिर्फ आपकी नबूवत होगी। चुनाचे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का तमाम नबियों ने मेराज के मौके पर ताबे इस इमाम के हाथ बांध कर तस्लीम कर लिया, हम सब की नबूवत मनसूख है, आपकी नबूवत ता कियामत है। बुइस्तु अना वस्साअतु का हातैन। अब आगे चलिए, चुनाचे कियामत के दिन कोई नबी शफाअत नहीं करेंगे। लस्तु लहा हजरत आदम कहेंगे, लस्तु लहा नूह कहेंगे, लस्तु लहा इब्राहिम कहेंगे, लस्तु लहा मूसा और ईसा कहेंगे, लस्तु लहा तमाम नबी कहेंगे, अलैकुम भी मोहम्मद, आखिर में हजरत ईसा अलैहिस्सलाम कहेंगे जाओ हुजूर के खिदमत में। जब हुजूर के पास जाएंगे हुजूर कहेंगे अन लहा, आज अगर किसी की बात चलेगी वो सिर्फ मेरी चलेगी। तो चुनाचे मकाम महमूद पर जाकर हुजूर शफाअत करेंगे, फअहमिदुहु बितिल्कल महामिद फयकूल या मोहम्मद इरफा रासक सल तुअता इशफा तुशफा, ये मामला होगा। तो इससे मैं ये अर्ज करना चाह रहा हूँ, सबसे बाकमाल नबी आने के बाद
अब कोई भी नबी इससे बढ़कर जब बाकमाल हो ही नहीं सकता तो सवाल पैदा ही नहीं होता कोई और नबी पैदा होने का। ये अकल के तबार से भी दूर है, नकल के तबार से भी दूर है, फहम के तबार से भी दूर है, समझ के तबार से भी दूर है, कुदरत के तबार से भी दूर है। और हर निज़ाम, चाहे कोई भी निज़ाम आप उठा लें, उन तमाम के तबार से, इसलिए कि जो आखिर में आते हैं वो सबसे अफजल होते हैं, उनसे अफजल साबिका अंबिया में जब कोई नहीं हो सका तो फिर दीगर में कोई तसव्वुर पैदा ही नहीं हो सकता। इसलिए आपने फरमाया सलासून कज़्ज़बून आएंगे, सलासून कज़्ज़बून आएंगे, 30 झूठे। वो भी अजीब बात मुहद्दिसी ने लिखा है, वो 30 झूठे कैसे? लुगत के तबार से 30 यानी 30 अरबों में झूठे नबी, 30 अजमियों में झूठे नबी, 30 उर्दू वालों में झूठे नबी, 30 तमिल वालों में झूठे नबी, 30 हिंदुस्तान के झूठे नबी, 30 पाकिस्तान के झूठे नबी, 30 अफगानिस्तान के झूठे नबी, 30 तुर्कमेनिस्तान के झूठे नबी, 30 अरबस्तान के झूठे नबी। गोया के झूठे नबी के 30 होने में किस किस एतबार से? आलमी 30 हैं या इलाकाई 30 हैं, 7-6 के 6 बर्र आजम के 30 हैं, या मुल्क के एतबार से 30 हैं, या लुगत के एतबार से 30 हैं। आप अगर हिसाब डालते चले जाएं आपको 30 अजीब अजीब अंदाज के आपको मिलेंगे। तो मैं ये अर्ज करना चाहता हूं, हुजूर अलैहि सलाम ने ये पेशनगोई देकर फरमा दिया कि अब इसके बाद कोई नबी आने वाला नहीं है, जो भी आएगा उसके साथ जाकर बात भी मत करो। मैं तो कहता हूं आप जूते लेकर जाओ, सर पे बरसाओ, बस यही आपका उस नबी के साथ मामला होनी चाहिए। उसे बुलाना, उसे बिठाना, उसका एहसास करना, उसका इकराम करना, उससे वक्त लेना, ये सब मुसलमानों की अलामत नहीं है। हुजूर ने अबू राफे के साथ क्या मामला करना, बुखारी जिल्द सानी में लोगों ने पढ़ चुके हैं। और फिर अशकाब इब्ने अशरफ के साथ क्या मामला करना, हुजूर ने बता दिया। हुजूर ने यह बता दिया कि इन लोगों के साथ शराफत का मामला नहीं करना चाहिए, इनको जाओ सफ़े हस्ती से मिटा दो। मैं तो कहता हूँ, लोग आजकल कहते हैं हमने फितने को यहाँ से भगा दिया, कहाँ भगाए भाई, कहाँ भगाए? यहाँ से जहन्नम को भगाए, यहाँ से हिंदुस्तान के दूसरे इलाके को भगाए। अगर आप यहाँ से फितने को भगा रहे हैं आप जालिम हैं। क्यों? आपने यहाँ का फितना बाजू घर में ले जाकर डाल दिया, बाजू घर का फितना उसके बाजू घर को मुंतकिल हो गया। हुजूर ने फरमाया अरे भाई अगर तुम जन्नती बनना चाहते हो, फरमाया मन अमिल सुन्नत मन अकल तय्यबन व अमिल अला सुन्नतिन व अमिन अन्नास बवाइकहु, लोगों को तकलीफ देने से भी बचो। अगर तुम यहां से किसी को भगा रहे हो वो वहां जाएगा, उस इलाके में पड़ाव डालेगा जिस इलाके में तुम्हारी जैसी सलाहियत वाला नहीं होगा, गोया उसके फितने को वहां फाउंडेशन बनाने में वो लोग मददगार बनेंगे, फितना उसका फैलेगा। तो इसलिए भगाओ मत, फितने को दफन करो, फितने को दफन करो, फितने को दफन करो। जब तुम दफन कर दोगे पता चलेगा फितना यहां पर दफन हो गया, फितना यहां पर दफन हो गया, फितना यहां पर दफन हो गया। फितने को अगर शिफ्ट करोगे, हिजरत करोगे, फितना पड़ेगा, फितने को दफन करोगे, फितना खत्म होगा। यही फितने का इलाज है। अब इस वक्त हमारे मुअज्जज मेहमान मुंतजर तशरीफ ला चुके हैं, इंशाल्लाह उनका इस वक्त तशरीफ आवरी के बाद दीगर तमाम तफसीली गुफ्तगू होगी। जो बातें अर्ज की जा चुकी हैं इन बातों को हम लोग समझना और समझकर इसको दामनगीर होकर और इसको अपने जहन नशीं फरमा कर इसको अपने आगे के मुस्तदलात में इस्तेमाल करें। अल्लाह ताला हमें समझने और समझाने की बे इंतहा तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। सामईन इकराम, उलमा इकराम, हमारे मेहमान खुसूसी जिन पे हम मुंतजर थे।